दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए व्लॉग में। तो व्लॉग बहुत दिनों बाद आ रहे हैं क्योंकि मेरे बीच में पेपर चल रहे थे, तो भी व्लॉग आ रहेंगे और लगातार आएंगे। तो आज है होली, आप सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो अभी हम यहाँ पवन के घर में इकट्ठे हुए हैं और उसके बाद हम होली खेलेंगे और पूरे गाँव में घूमेंगे। पहले तो हम पानी खेलने आएंगे। परवीर ओए अबे भाई पानी मार होली आ रहे हमें लुकु